सो हे गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल अगेन। भाइयों, स्वागत है आप सभी का मेरे एक और नए वीडियो में। तो भाई अभी जो है राइड पे निकल रहे हैं और अभी सुबह के भाई 6:10 हो रहे हैं। ठीक है, तो चलो भाई निकलते राइड पे। पोल्टी स्टार्ट कर दिया बाइक को। अगर आपको मोटो ब्लॉग्स देखना पसंद है और ट्रैवल वीडियोस देखना पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं ऐसे ही कंटेंट अपने चैनल पे अपलोड करता रहता हूँ। तो भाइयों, आज मैंने ना माइक को कुछ अलग जगह पे जो है प्लेस करा है, तो विंड नॉइज़ जो है आज आपको नहीं आएगा। और अब तो एडिट करने के बाद ही पता चलेगा कि विंड नॉइज़ कितना आ रहा है कितना नहीं। लेकिन मैंने जो उसी हिसाब से प्लेस करा है माइक को, तो बताना आप लोग कैसा आ रहा है। ठीक है, कुछ ज़्यादा नीचे हो गया, हल्का सा ऊपर। और ठंड तो भाई काफ़ी है। आज तो भाई उठने में कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, क्योंकि यार आज सोच लिया था कि आज जल्दी उठेंगे और राइड पर जल्दी जाएंगे। ठीक है, नहीं तो एक बार आदत बन जाता है ना, तो अपना सही होता है कि अपना टाइमिंग पे उठ जाओ और टाइमिंग पे अपना चले जाओ। और कल का तो भाई भसड़ बताऊँ संडे राइड का, यार इतना गंदा ना, मतलब प्लान बनाया कि जाएंगे जाएंगे, लेकिन भाई सो कर ही उठ रहा हूँ 10 बजे सो कर उठा। फिर थोड़ा जो है वीडियो एडिट करा और रील्स वगैरह देखा। फिर उसके बाद यूट्यूब वीडियो देखा जिसका मैं मोटो व्लॉग्स देखता हूँ। और उसके बाद भाई शाम हो गया, तो फिर मैं कहीं कल गया नहीं। तो कल का संडे का प्लान भाई एकदम अजीब रहा, मतलब सारा दिन घर पे। इसमें फ्यूल अप भी करवाना है, जैसा कि देख सकते हो 2 पॉइंट और दिखा रहा है, पर इसमें है भाई अभी 2 पॉइंट ऐसे दिखा रहा है, लेकिन है इसमें। तो देखते हैं, थोड़ी देर में जो है पहले उधर से राइड करके आएंगे, उसके बाद जो है पेट्रोल डलवाएंगे। तो इस रोड में थोड़ा सा खींचेंगे।
ये भाई आज तो 120 टच कर दिया लेकिन ऐसा खाली रोड पे और अपने लिमिट में ही करो भाई, ठीक है। मैं कभी इन सब चीज़ों को प्रमोट नहीं करता, हाई स्पीड को। तो जितना तुम्हारा लिमिट है उतना ही पुश करो, लिमिट से बाहर नहीं। चलो गाड़ी देख लेते आ रहा है या नहीं। चलो दोनों साइड नहीं आ रहा है गाड़ी, रास्ता खाली। भाई यहाँ पे तो भाई देखो इधर कुछ बन रहा है, इधर का रोड भी अपने को पूरा खाली मिलता है। ये है भाई बिरसा मुंडा वाला रोड, बिरसा मुंडा पार्क इधर ही है, तो वही वाला रोड है ये। इधर भी पूरा रोड खाली मिलता है। चाचा आराम से। तो भाई हमने यहाँ से मार लिया यू टर्न, अब जाएंगे उधर ही, ठीक है। थोड़ा सा खींचेंगे इधर भी।
क्या भाई कलर लग रहा है, देखो ऑरेंज टाइप का भाई। सुबह का भाई यही है, मतलब आप उठोगे ना, सनराइज देखो हो रहा है भाई उधर, मज़ा आ जाता है। इस समय वीडियो शूट करने में जितना मुझे मज़ा आता है ना, उतना मुझे शाम में कभी नहीं आया है। तो भाइयों इस ब्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड। आई होप कि आपको देखने में मज़ा आया होगा। तो एक लाइक तो बनता है मेरे भाई, तो लाइक करके जाना। और चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़, ये क्या कर रहा है भाई, तो प्लीज़ भाई चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं और अच्छा कंटेंट लाता रहूँगा आपके लिए। और बहुत सारे मैंने पहले ही वीडियोस अपलोड करा हुआ, तो वो भी जाकर देख लो। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करो। चलो मिलता हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।